हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे रिगार्डिंग फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस ऑफ वैक्यूम लीक टेस्टर। फर्स्ट पॉइंट, व्हेन टू यूज वेट टेस्टिंग एंड व्हेन ड्राई टेस्टिंग। अगर सैंपल में माइक्रो लीकेज देखना है या सैंपल ड्राई है तो प्रीसाइज टेस्टिंग के लिए आप वेट टेस्टिंग यूज कर सकते हैं। सेकेंड पॉइंट, इफ प्रीसाइज लीकेज इज नॉट डिटरमाइंड तो उसके रीजन गैस्केट या उसका कवर हो सकता है, वो स्ट्रॉन्ग क्वालिटी का हो, प्रेशर पैरामीटर एनेबल एक्रेडिटेड मास्टर प्रेशर गेज से कैलिब्रेटेड हो, वैक्यूम पंप भी अच्छी क्वालिटी का हो और ल्यूब्रिकेशन टाइम टू टाइम इंश्योर्ड हो। थर्ड पॉइंट, वाई MMHG इज यूज्ड एज यूनिट। MMHG लो प्रेशर ग्रैनुलर लीकेज डिटेक्शन के लिए यूज किया जाता है उसकी हाई डेंसिटी के कारण। फोर्थ पॉइंट, व्हाट टाइप ऑफ मटेरियल्स कैन बी टेस्टेड। तो फ्लेक्सिबल पैकेज, ब्लिस्टर पैकेट, बॉटल्स या कोई भी सैंपल जो सील्ड हो और उसमें एयर प्रेजेंट हो वो यूज किया जा सकता है। फिफ्थ पॉइंट, उसका स्टैंडर्ड कंप्लायंस ASTM F2096 एंड ASTM D3078 इसमें यूज किए जाते हैं। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग क्वालिटी टेस्टिंग इक्विपमेंट प्लीज कॉन्टैक्ट प्रेस्टो।